मेरे चैनल का नाम है पिक्सल पल्स इलेक्ट्रॉन। मेरे चैनल को लाइक कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए। फ्रेंड, इससे पहले के जो वीडियो में मैंने आपको जो ये सब चीज़ें, इसका डिस्क्रिप्शन, वोल्टेज डिस्क्रिप्शन और फॉल्ट, SIF सेक्शन के फॉल्ट, अगर आवाज़ नहीं आ रही है उसके बारे में बता दिया है। अगर और म्यूटिंग सेक्शन हम कब निकालते हैं, क्यों निकालते हैं, कि अगर आवाज़ आ रही है लेकिन फिल्म की आवाज़ या डायलॉग की आवाज़ नहीं आ रही तो हम म्यूटिंग सेक्शन को निकाल कर चेक कर। अब इसमें ऐसा है कि आवाज़ तो होती है लेकिन कुछ ना कुछ आवाज़ में डिस्टर्बेंस होता है। इस वीडियो में मैं आपको ये बताने वाला कि आवाज़ कम ज़्यादा होती है, हम्बलिंग होती है, तो वो सेक्शन जो है हमारा 602 से लेकर 3 और 4 के बीच में हमारा ये फॉल्ट होता है कि आवाज़ होती है लेकिन उसमें कुछ ना कुछ डिस्टर्बेंस होता है। अभी वो हम 1 बाय 1 देखेंगे कि देखिए कि अगर स्पीकर में आधी आवाज़ आती है, अगर स्पीकर में आधी आवाज़ आती है तो जो हमारा पुश सर्किट है उसमें लगा जो ट्रांजिस्टर है वो ख़राब है, या इससे जुड़े जो रेसिस्टर है, जैसा ये 10 ओम का रेसिस्टर है, ये ख़राब है। और इसके वोल्टेजेस भी आप चेक कर लीजिए, 48 वोल्ट, 47 वोल्ट, 0 वोल्ट, ये भी आप साथ में चेक कर लीजिए। और अगर सेट ऑन है और ऑन करने के बाद आवाज़ आती है लेकिन कुछ देर के बाद कम हो जाती है, तो उसके लिए हमारा ये जो 602 ड्राइवर ट्रांजिस्टर, इसके बेस बदल जाने की वजह से, यानी इसके बेस के ऊपर जो वोल्ट आ रहे वो बदल जाने की वजह से ऐसा होता है। तो इससे बेस से जुड़ा जो भी 3.3 के, जैसा 3.3 के का जो है उसकी वैल्यू चेक करें और इसको बदल कर देखें। ये 602 हमारा जो ड्राइवर ट्रांजिस्टर, इसका बेस बदल जाने की वजह से भी ऐसा होता है। तो ये जैसा कि इसके ऊपर ये आ रहा है कि 2.2 ओम, तो यहाँ पे 3.3 के, या इसका कभी कभी ज़्यादा बढ़ जाता है रेसिस्टर की वैल्यू, तो इससे हम चेक करके बदल कर देखें। अगर प्रॉब्लम सही हो जाती है, अगर प्रॉब्लम सही नहीं होती तो कुछ कम वैल्यू का रेजिस्टेंस हम यहाँ पर लगाकर देख सकते हैं। फिर तीसरा जो है, सेट ऑन करने पर आवाज़ आती है लेकिन धीरे धीरे बंद हो जाती है, तो उसके लिए हम जो ये 602 के कलेक्टर को जो सप्लाई आती है, 602 के जो कलेक्टर को सप्लाई आती है, इसकी वजह से ऐसा होता है। तो कि कलेक्टर के ऊपर जो सप्लाई 603 से जो आ रही है, जो डायोड और रेसिस्टर से लेके, तो ये 18 ओम का ये चेक करना है। इसके साथ में ये 500 वोल्ट का आप ये भी चेक कर लीजिए कि ये शॉर्ट है कि नहीं। इसे आप निकाल के भी देखिए, फिर वापस बाद में आप लगा दीजिए। डायोड और रेसिस्टर आप चेक करो और इससे भी आप चेक कर लो कि ये शॉर्ट है कि नहीं, कि यहाँ से अगर यह आ रहा है, ये भी आप चेक कर लो बराबर से, या ये लीकेज है कि नहीं। फिर वॉल्यूम कम रखने पर अगर हमिंग की आवाज़ आ रही है, ये चौथा फॉल्ट है। वॉल्यूम कम रखने पर अगर हमिंग की आवाज़ आ रही है तो पुश पुल ट्रांजिस्टर 603 के कलेक्टर और एमीटर के बीच जो आप एक 0.01 माइक्रोफेराड का एक कैपेसिटर आप लगा दिए। ऐसा करके ऐसा कैपेसिटर लगाते हैं, ये देखिए, ये ऐसा और ऐसा करके कैपेसिटर लगाते हैं। ये इसका एमीटर हुआ, ये कलेक्टर हुआ, 0.01 माइक्रोफेराड का कैपेसिटर लगा। और ठीक इसी तरह यहाँ पर भी आप कैपेसिटर लगा दीजिए। ये एमीटर, ये कलेक्टर, आप देख रहे कि ये दोनों के एमीटर एक दूसरे से जुड़े हुए और बीच में 10-10 ओम का रेसिस्टेंस लगाकर यहाँ पर वोल्ट दिया हुआ। ये 50 वोल्ट थोड़ा बहुत कम होकर, रेसिस्टेंस की वजह से थोड़ा बहुत कम होकर यहाँ पर 48 या 49 बनते हैं। इधर भी आप ये अगर हमिंग की आवाज़ आई तो दोनों तरफ आप दोनों के बीच में ये कैपेसिटर लगा दीजिए, सेम 0.01 माइक्रोफेराड। इसकी वैल्यू भी थोड़ी बहुत हम चेंज कर सकते हैं देख के। फिर अगर तेज़ आवाज़ आती है और जो वॉल्यूम कंट्रोल घुमाने के बाद भी कम और ज़्यादा नहीं होती है, तो उसके लिए जो आईसी होती है, ये हमारी आईसी, इसके साथ में जो वॉल्यूम कंट्रोल के साथ में जो जुड़े, ये 100 वॉल्यूम के 63 वोल्ट 1 माइक्रोफेराड और 3.3 के का ये ओपन है और ये शॉर्ट है, इसे आप चेक कर लो। और स्पीकर से अगर अधिक सरसराहट की आवाज़ आती है, ज़्यादा सरसराहट की आवाज़ आती है, ये प्रॉब्लम 6, तो FM डिटेक्टर सेक्शन के अंदर प्रॉब्लम है। इसमें आप पिन नंबर 22 और 24 यानी FM
डिटेक्टर की जो पिने है, साथ में आप 23 को भी देख लेना। 23 के अंदर भी जो ये रेसिस्टर और ये कैपेसिटर होता है 2300 माइक्रोफेरेड का, और ये 100K का रेजिस्टर। यहाँ पे 4.2 वोल्ट आ रहे हैं, यहाँ पे 4.2 वोल्ट आ रहे हैं, यहाँ पे 22 वोल्ट आ रहे हैं, ये 3.5 वोल्ट आ रहे हैं पिन नंबर 21 के ऊपर। तो आप इसे घुमाकर इसकी कॉइल को आप जरा घुमाकर देखें अगर, और देखिए, और कॉइल के पैरेलल में जितने भी रेसिस्टर है 10K का 68 पिकोफेराड को चेक करो। पिन नंबर 23 के ग्राउंड के बीच में ये जो ये लगे हुए, इसे भी आप चेक करिए। ये 3300 पिकोफेराड का चेक करिए, और 100K का जो ये लगा हुआ, इसे भी आप चेक करो। यानी ये सब आप चेक करना ही चाहिए अगर ज़्यादा सरसराहट की आवाज़ आ रही है स्पीकर से, यानी कोई ना कोई इसमें ग्राउंड के साथ मिक्सअप हो गया होगा, या शॉर्ट हो गया होगा, या लीकेज हो गया होगा। फिर अगर स्पीकर से लगातार हमिंग की आवाज़ आ रही है, ज़्यादा हमिंग हो रहा है, अभी एक हमिंग इधर भी है, जैसा कि मैंने आपको बताया था कि वॉल्यूम कम रखने पर हमिंग की आवाज़ आती है, तो उसके लिए हम ये वाला फार्मूला इस्तेमाल करते हैं। 0.01 माइक्रोफेरेड दोनों के बीच में लगा देते हैं, एमीटर और कलेक्टर के बीच में, और यहाँ पर भी एमीटर और कलेक्टर के बीच में 0.01 माइक्रोफेरेड का कैपेसिटर जो कि सिग्नल पास करता है, उसे हम लगा देते हैं। और इसके अंदर क्या आता है कि लगातार हमिंग की साउंड आती है। तो SMPS से जो ये 115 वोल्ट 114 वोल्ट जो पुश पुल एम्पलीफायर को यहाँ पर 3 नंबर के पुश पुल एम्पलीफायर के कलेक्टर पर दे रहा है और बेस पे दे रहा है, उसका 220 ओम 160 वोल्ट 47 माइक्रोफेरेड को शॉर्ट के लिए चेक कीजिए, इसे ओपन के लिए चेक कीजिए, हेडफोन 2 को चेक करिए, और ये फिल्टर कैपेसिटर को भी चेक कीजिए। और हमिंग आने पर इसको सबके, और इसके पैरेलल में एक और ऐसा ही कैपेसिटर लगा कर देखें, इसके पैरेलल में एक और ऐसा ही कैपेसिटर लगा कर देखें। और एंटीना के अगर सही हो जाती तो ठीक है, नहीं तो एंटीना का जो कनेक्शन होता है उसे सही, अगर वो सही नहीं होता है तो चैनल की फाइन ट्यूनिंग सही ना होने की वजह से भी हमिंग का साउंड आता है, तो उसे भी आप चेक करके देख सकते हैं। यानी एंटीना को आप सही करो, और ये सब आप यहाँ पे वोल्टेज आराम से आप चेक कर सकते हैं। ऐसा वोल्ट मैंने यहाँ पे लिख दिया। अगर यहाँ पे कभी वोल्ट ज़्यादा हो जाते हैं तो ये हमारा कैपेसिटर, ये हमारा जो ट्रांजिस्टर 115 ये ख़राब हो जाता है, और ये जो हमारा 2.2K का जो ये है ये ख़राब हो जाता है। अगर इसके कलेक्टर पर हमें ज़्यादा वोल्ट मिल रहे हैं तो ये शॉर्ट है, और ये रेजिस्टर 2.2 का शॉर्ट है। अभी ये अगर है ऐसा, इसके एमीटर के ऊपर ज़्यादा वोल्ट मिल जाता है तो हमारा ये शॉर्ट है, या यहाँ पे जो इसका यहाँ पे ज़्यादा वोल्ट आ रहे हैं, और यहाँ पे अगर बेस के ऊपर ज़्यादा वोल्ट आ रहे हैं तो यहाँ पे भी हमें ज़्यादा वोल्ट मिल जाते हैं कभी कभी इसके शॉर्ट होने की वजह से। ये 47 वोल्ट डायरेक्ट यहाँ पे आ जाएगा, या थोड़ा बहुत इसमें कम ज़्यादा हो जाएगा। ये क्या होता है कि इसके बेस के ऊपर और इसके बेस के साथ में जुड़े, एक इसके बेस के साथ में जो सीरीज से लगा हुआ होता है, और इसके बेस के साथ में जुड़े जो ग्राउंड से जो टच होता है, उसके हिसाब से ही यहाँ पे कितना वोल्ट आएगा वो चेक, रेसिस्टेंस की वैल्यू के हिसाब से ही यहाँ पर वोल्ट हमें 0 मिलता है, या यहाँ पे कितना वोल्ट मिलेगा, और कलेक्टर से यहाँ पे वोल्ट आएगा तो इसके ज़रिए बेस बाइसिंग होकर यहाँ पर वो ग्राउंड हो जाता है, और यहाँ से फिर दूसरा भी वोल्ट चाहे तो हम निकाल सकते हैं। वो एक बेस बाइसिंग का तरीका है। फ्रेंड्स, ये सब अगर आप चेक कर लेते तो आपको ये पुश पुल एम्पलीफायर, आपको वीडियो देने का मतलब ये था कि आज की तारीख में आईसी सब इस्तेमाल होती है, और जिसने ये चीज़ सीख लिया उसके लिए आईसी बनाना बहुत आसान है, क्योंकि उसमें फीडबैक भी होता है, कभी कभी करंट सेंस भी होता है। तो करंट सेंस हम यहाँ से ले लेते हैं, फीडबैक हम आउटपुट से ले लेते हैं, करंट सेंस एमीटर से, ये जो एमीटर होता है यहाँ से ले लेते हैं आईसी में देने के लिए। तो ये सब वही पॉइंट होती है, लेकिन आईसी में इसको इंटीग्रेटेड करके दे दिया जाता है। इंटीग्रेटेड सर्किट इसी बोलते हैं कि ये सब चीज़ उसमें दे दिया, और किसी में खाली ये बाहर होता है, या ये ड्राइवर ट्रांजिस्टर बाहर होएगा, या तो ये ड्राइवर ये पूरे एम्पलीफायर ट्रांजिस्टर भी कभी कभी अंदर होता है, सिर्फ मोड ट्रांजिस्टर बाहर होता है। अगर ये दोनों बाहर होता है तो ये पूरा अंदर होता है। फ्रेंड्स, बोलने का मतलब ये है कि अगर साउंड आती है और उसमें कुछ प्रॉब्लम आती है तो हमारा ये
2 नंबर, 3 नंबर और 4 नंबर का जो सर्किट पॉइंट है उसके ऊपर हमें फॉल्ट मिलता है। अगर साउंड आ ही नहीं रही है तो इसके लिए प्री एम्पलीफायर और ये मूटिंग सर्किट और ये SIF सेक्शन जो FM डिटेक्टर है, ये सब फॉल्टी होते हैं। ये कंट्रोल सर्किट, FM डिटेक्टर, फिर ये जो हमारा सिग्नल यहाँ पर आता है, यहाँ से इनपुट होकर VIF के लिए अलग जाता है और साउंड के लिए साउंड को क्लियर करके आगे निकालने के लिए अलग जाता है, तो वो इसमें फॉल्ट होता है। अगर साउंड आ रही है और इसके अंदर पिक्चर या फिल्म की आवाज़ नहीं आ रही तो उसके लिए हम ये मूटिंग ट्रांजिस्टर को निकाल कर चेक करते हैं। ओके फ्रेंड्स, थैंक यू। मेरे चैनल को लाइक कीजिए और सब्सक्राइब कीजिए। और अगर आप बेस बाइसिंग जो सर्किट होता है, एम्पलीफायर जो सर्किट होता है, स्विचिंग सर्किट होता है, वो भी अगर आप ठीक तरह से देख लेंगे, इसके आने वाली वीडियो में मैं आपको बताने वाला हूँ, तो वो आपको सब चीज़ समझ में आ जाएगी। ओके फ्रेंड्स, थैंक यू। और हाँ, ये भी मैं आपको हमेशा ये बता दूँ कि ये 12 वोल्ट जो 20 पिन है उसके बाद 12 वोल्ट चेक कीजिए। यहाँ पर 115 वोल्ट चेक कीजिए, यहाँ पे 12 वोल्ट DC चेक करिए, यहाँ पे 7 वोल्ट, 6 वोल्ट, 4.2 वोल्ट, ये जो भी इसके ऊपर लिखा हुआ ये सब आप चेक करते करते जाइए। देखो 7 वोल्ट, 6 वोल्ट, 4.2 वोल्ट, 4.2 वोल्ट, 3.5 वोल्ट, 12 वोल्ट, 3.7 वोल्ट, यहाँ से 12 वोल्ट इन हो रहा है अंदर के सेक्शन को चलने के लिए। यहाँ से 7 वोल्ट के साथ ही हमारा सिग्नल एम्पलीफाई होने के लिए आगे जा रहा है। ये मूटिंग सर्किट है, ये एम्पलीफायर सर्किट है, पुश पुल सर्किट, प्री ड्राइवर ट्रांजिस्टर और ये प्री एम्पलीफायर ट्रांजिस्टर। ओके फ्रेंड्स, थैंक यू।